हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि सैमसंग गैलेक्सी M35 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक सैमसंग गैलेक्सी M35 5G फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, अगर आपके फ़ोन में जो कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है गाइस, आप लोग जो है वीडियोस वगैरह प्ले कर रहे हो, वीडियोस में भी साउंड नहीं आ रहे, सॉन्ग्स प्ले कर रहे हो, सॉन्ग्स में भी साउंड नहीं आ रहे, कॉल आने पर भी कोई भी साउंड नहीं आ रहे, साउंड जो है फुल है फिर भी साउंड नहीं आ रहा है आपके फ़ोन में, आपका जो स्पीकर से है गाइस कुछ भी साउंड नहीं आ रहे, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एक्सेसिबिलिटी का। तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस हियरिंग एनहेंसमेंट्स का। तो इस हियरिंग एनहेंसमेंट्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गाइस म्यूट ऑल साउंड्स का। तो इस म्यूट ऑल साउंड्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर ऑन रहेगा तो आपके फ़ोन में साउंड नहीं आएगा। यहाँ पर आपका फ़ोन का जो कॉल साउंड होता है वो भी नहीं आएगा, मीडिया का साउंड, गेम्स वगैरह में साउंड नहीं आएंगे, कुछ भी साउंड नहीं आएगा। तो आपको इस ऑप्शन को यहाँ पर से ऑफ़ कर देना है और ऑफ़ करते ही आपका जो साउंड प्रॉब्लम है गाइस वो सॉल्व हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने सैमसंग गैलेक्सी M35 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।